फैक्ट नंबर 1, हांगकांग के स्काईलाइन ज्यादा स्काईबर है न्यूयॉर्क सिटी की तुलना। फैक्ट नंबर 2, 200 आइलैंड से मिलाकर ये एक शहर बना जिसे हम सिटी कह सकते हैं। फैक्ट नंबर 3, 80-40 वैल्यू का हिस्सा था। फैक्ट नंबर 4, यह डॉलर चला करता है जो इंडियन रुपए की करेंसी में 9 रुपए के बराबर होता है। इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, शेयर करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक यू।